अपेयर डिसअपेयर ऐसे होती है, जैसे आर्टरी पे मैंने प्रेशर लगाया तो आर्टरी पूरा ब्लॉक हो गई, तो उसमें क्या हुआ, अब धीरे धीरे प्रेशर रिलीज कर रहा हूँ, जैसे थोड़ा सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर पे आएगी, मतलब काफ का और आर्टरी का प्रेशर दोनों बराबर हो गए, फिर क्या होगा कि उसमें धीरे धीरे ब्लड फ्लो होने लगेगा। तो मेरे को सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर पता चल जाए कब, जब धीरे धीरे ब्लड फ्लो होने लगा। एक कंडीशन ऐसे आएगी जो आर्टरी का प्रेशर है वो काफ के प्रेशर से ज्यादा हो जाएगा, तब काफ पे वो कोई प्रेशर लगाएगा ही नहीं, तब हमें साउंड आना बंद हो जाएगी, तो वो होगा डायस्टोलिक। अब साउंड रहते हैं, क्रोटोकोप साउंड रहते हैं जिनको चार चार होते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या सुनाई देते हैं, सबसे पहले हमें टेप साउंड सुनाई देगी, देन हमें मरमर सुनाई देंगे, देन हमें गोंग साउंड सुनाई देंगे, और देन लास्ट में आएगा मफलर साउंड, और साउंड डिसअपेयर हो जाएगा, तो वो क्या होगा हमारा डायस्टोलिक प्रेशर।